ये देखो दोस्तों, यहाँ पे बटर भी मिल जाएगा आपको, बटर भी मिल जाएगा। यहाँ पे ऐसी मार्केट है दोस्तों, यहाँ पे हर चीज़ आपको मिल जाएगा। छोटा छोटा बटर भी मिल जाएगा आपको। जिस भाई खाने का शौकीन है, बटर खाने का शौकीन है, पालने का शौकीन है भाई, कोच में कर रहे तो भाई लोकेशन में डाल देंगे, आप लोग चले आना भाई। अगर वीडियो अच्छा लगा भाई को लाइक करना, फॉलो जरूर करना। तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद कर सब अच्छे होंगे दोस्तों। भी मैं आपको मुर्गा बोल रहा है दोस्तों, यहाँ बहुत छोटा छोटा मुर्गा इधर। ये बहुत बड़ी बड़ी मुर्गी है दोस्तों, ये वाली तो। कितने का भाईजान एक कबूतर है?